हाय, वेलकम टू मोबाइल रिपेयरिंग ट्यूटोरियल। आज हम नोट 5 एलसीडी चेंज करेंगे। ये पुराना एलसीडी है, वो नया एलसीडी है। देखो, अभी हम एलसीडी को फ्रेम से निकालना पड़ेगा। ये मदरबोर्ड है, वो ये पेन है, वो सिम ट्रे है, ये हाउसिंग सेंटर पैनल और ये बैक पैनल। अभी पहले हम फ्रेम से एलसीडी निकालना पड़ेगा। इसके लिए साइड में ब्लेड नहीं तो थिकनेस कम वाला कोई कुछ क्या भी डाल के निकालना पड़ेगा। देखो ऐसा, ये थोड़ा हार्ड गम रहेगा, इसके लिए ये चेंज करने का थोड़ा मुश्किल है। ध्यान से, कोई स्ट्रिप रहेगा वो सब कट नहीं करना, ऐसा है अच्छा से स्लोली निकालना है। और ये वर्किंग एलसीडी ऐसा निकाला तो टूट जाने का बहुत चांसेस है। और ये इसका नीचे स्ट्रिप और गम वो सब किधर किधर है मैं बताएंगा। इसके लिए आप ये वीडियो फुल देखने के बाद काम शुरू करना है। और ये वीडियो का नीचे नहीं तो साइड में बाय मोबाइल रिपेयरिंग ट्यूटोरियल करके रहेगा, उसमें आप क्लिक किया तो आप डायरेक्ट ट्यूटोरियल चैनल में जाएगा। ट्यूटोरियल चैनल में बहुत ट्यूटोरियल वीडियोस है, वो सब आपको फ्री में देख सकता है और लाइक कर सकता है और शेयर कर सकता है, और कुछ डाउट है तो कमेंट भी दे सकता है, हमारा रिप्लाई आपको मिल जाएगा। देखो, एक साइड का ऑलमोस्ट गम हम लूज कर दिया है। अभी नेक्स्ट साइड का गम हम निकाल रहे हैं। ये बहुत टाइट गम है। इसके लिए थोड़ा ज़्यादा टाइम हो जाएगा।
देखो ऊपर का शेड हम निकालने के लिए कोशिश कर रहे हैं। एलसीडी का नीचे ब्लेड आप लगाए तो स्ट्राइटली लगाना है। क्यों बोल दिया तो एलसीडी का नीचे एक होल है, सेम वो बैटरी है ना, बैटरी एक साइड में ऊपर एलसीडी के नीचे एक साइड दिख रहा है, उसमें ब्लेड टच नहीं होना है, वो भी देख के करना है। नहीं तो पहले बैटरी निकाल के फिर एलसीडी को निकालना पड़ेगा। देखो ये साइड में जल्दी टच होने के लिए चैन से ये साइड से ब्लेड डाल दिया तो वो देख के आप किया तो कुछ नहीं होता। भाई ऑलमोस्ट ऊपर का साइड का हमको एलसीडी मिल गया है। और ट्यूटोरियल चैनल में राइट साइड में ऊपर एक रेड कलर सब्सक्राइब बटन है, राइट साइड में वो कवर फोटो का नीचे, उसमें आप क्लिक किया तो आप सब्सक्राइब हो जाएगा। एक बार आप सब्सक्राइब हो गया तो फिर ट्यूटोरियल चैनल में नया नया ट्यूटोरियल वीडियोस आते ही आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा। मैं देखो ऑलमोस्ट हम डिस्प्ले निकाल रहे, ऊपर आ गया है, अभी नीचे थोड़ा बाकी है बस। अभी नीचे दो बटन का स्ट्रिप है, वो स्ट्रिप आप केयरफुली निकालना है, नहीं तो वो स्ट्रिप कट हो जाएगा। वो बैक बटन और क्लियर बटन का दो स्ट्रिप, दो बटन है, वो बटन देख के स्लोली निकालना है। वही काम कर रहे हैं हम अभी। थोड़ा ऊपर डिस्प्ले निकालने के बाद फिर अंदर देख के वो स्ट्रिप को नीचे स्ट्रिप का ऊपर हम ब्लेड लगाना है। स्ट्रिप का नीचे ब्लेड लगाए तो स्ट्रिप कट हो जाएगा। वो एलसीडी वो ग्लास है ना, ग्लास को पेस्ट कर दिया है, इसके लिए वो
देख के वो पेस्ट निकालना है, गम निकालना है, डबल से टैप पे निकाल के करना है। देखो ये एक बटन का हम निकाल दिया है। अभी नेक्स्ट बटन का स्टार्ट कर रहा है। ऐसा देख के करना है पास में। देखो हम निकल दिया। अभी मैं बोलेगा देखो, और दो बटन, ये दो बटन आप अच्छा से निकालना पड़ेगा। अभी ये इसका गम स्टिकर सब हम क्लीन करना है। नया लगाना तो ये ज़रूर क्लीन करना पड़ेगा। ये बहुत स्ट्रॉन्ग गम है, कॉपर स्टिकर है ये। अभी हम इसको फ्रेम का ऊपर डबल से टैप लगाना है। ये डबल से टैप थोड़ा स्ट्रॉन्ग डबल से टैप है, अभी हम लगा रहे हैं, वो भी स्ट्रॉन्ग है। ये दो साइड में भी हम लगा दिया, अभी ऊपर और नीचे। थोड़ा लिक्विड गम भी डाल दिया तो अच्छा से बिठाएगा। एलसीडी ऊपर नहीं आना है इसके लिए। आजकल सब एलसीडी गेम्स डाल के आ रहे, इसके लिए गम का ज़रूरत ज़्यादा है। देखो अभी ऊपर वो प्लेट में भी हम लगाना पड़ेगा वो। अभी हम एलसीडी को चिपकाना पड़ेगा। इसके लिए ये स्टिकर
इसका ऊपर का प्लास्टिक कवर निकालना है। निकाल दिया है। अभी नया एलसीडी का ऊपर का प्लास्टिक स्टिकर सब निकाल के और ऊपर से थोड़ा प्रेस करना पड़ेगा ऊपर का वो स्ट्रिप। अभी 2 स्ट्रिप है उसको, 2 स्ट्रिप भी फ्रेम का होल का अंदर लगा के एलसीडी बराबर बिठाना है। बराबर बिठाना है। उसके बाद हम मदरबोर्ड को फिक्स करना है। पहले चार्जिंग स्ट्रिप कनेक्शन देना है। उसके बाद स्पीकर का कनेक्शन दिया, टच का कनेक्शन दिया। ये सब देख के कनेक्शन देना है। और ये बैटरी का कनेक्शन दिया और एलसीडी का कनेक्शन दिया और 2 एंटीना है, 2 एंटीना वायर, उसको भी लॉक करना है। वो भी लॉक किया। बराबर लॉक होना है, नहीं तो नेटवर्क नहीं आएगा। अभी हम मदरबोर्ड भी फिक्स किया। अभी वो हम हाउसिंग में सेंटर पैनल में वो बिठाएंगे। देखो पहले नीचे लगाना है। उसके बाद एक स्क्रू हम लगाना पड़ेगा। फर्स्ट वाला स्क्रू लगा रहे, ऐसा एक स्क्रू हम लगाना पड़ेगा।
स्क्रू सब डालने के बाद बैक पैनल हम अच्छे से क्लीन करके डस्ट नहीं रहना छिपाना है। बराबर फिक्स करना है। उसके बाद इस पिन हम अंदर लगा दिया। अभी सिम ट्रे ये भी लगा दिया। अभी हम ऑन करेंगे क्योंकि में अभी चार्ज नहीं है। हम चार्ज करेंगे। ओके, चार्जिंग सिंबल आ गया। ओके, गैलेक्सी नोट 5 आ गया। ओके, बाय बाय।